इसका स्क्रू टाइट करने के लिए। और ये इसका पिस्टन है। इस पिस्टन को हमने थोड़ा सा काट लिया है, छोटा कर लिया है और इसके पीछे लकड़ी का वो लगा लिया ताकि इसके अंदर जितना लंबा था ये उससे फ्रिक्शन पड़ता, तो हमने इसे छोटा कर लिया और छोटा करके हमने ताकि इसका फ्रिक्शन कम हो इसमें, इसलिए हमने इसको छोटा कर लिया। और इसके ऊपर पेंसिल से ये कार्बन चढ़ा दिया हमने ताकि स्मूथ हो जाए। ये पेंसिल से कार्बन चढ़ा रखा है कुछ इस तरीके से। इससे पेंसिल से कार्बन चढ़ाने के बाद ये थोड़ा सा स्मूथ हो जाता है। तो ओके, ये हमने एक साइलेंसर बनाया है जो बना हुआ है एक सिरिंज से, जिसको हमने काटने के बाद इसका एक वो बनाया है, इसका एग्जॉस्ट सेट करने के लिए। इसको हमने काट के यहाँ पे हमने इसके खोल किया है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको एक होल दिख रहा होगा जो हमने, तो ये हमारा जो साइलेंसर है ये आप इसे गौर से देखेंगे तो ये खुलता है इस तरीके से और ये एयर को कंट्रोल करेगा कितना एयर हमें, ठीक है। ये एल्फी के साथ हमने इसको जोड़ दिया, इसको हम लगाएंगे यहाँ, ठीक। अब हम इसका साइज़ देख लेते हैं कितना है। ये हमने कनेक्टर डॉट बनाई है जो कनेक्ट होगी पिस्टन से और इस फ्राई व्हील से। इसका साइज़ है लगभग 5.5 इंच। अपना पिस्टन इसमें लगा देते हैं। पिस्टन के पीछे हमने एक पीतल का एक बुश लगा के उसको एम सील से हमने बंद कर दिया इस तरीके से। लगा दिया इसमें। ओके, अभी हमें क्या करना है, अभी हमें ये क्रैंक को लगानी है इसमें। इसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे ये पेज जो आपको आसानी से मिल जाएगा। ये होता है दीवार में जो फिटिंग लगती है, उसके पीछे का हिस्सा मैंने तोड़ दिया। इतना हिस्सा मुझे चाहिए था, मैंने ले लिया। तो इसको हम लगाने के लिए क्या करेंगे, इसको इसमें डाल देते हैं और ये पीछे से हमने थोड़ा सा इस तरीके से कर रखा है ताकि इसको मूवमेंट में कोई दिक्कत ना हो। ये हमने लगा दिया यहाँ और ये इसको हम इससे जोड़ देंगे। अब ये इस तरह हो गया, ठीक। और इसको हमने ऐसे जोड़ दिया। अब ये वाला जो हिस्सा है हमने इसके पीछे भी एक होल कर रखा है और एक स्क्रू डाल रखा है, ठीक। अब हमें इसके पीछे एक पुश चाहिए, तो हमने बना रखा है ग्रिफिल का काट के छोटा सा, और हमने इसके अंदर यहाँ पे लगाना है इसको तकरीबन आधा सेंटीमीटर का, इस एरिया से गैप रखना है यहाँ पे आधा सेंटीमीटर गैप में। अब हम इसको इसमें डाल देते हैं और इसको हम लगा देते हैं यहाँ। काम कर रहे हैं। अभी आप देख रहे हैं, इसको हमने निकाला। इस पॉइंट को हम जितना चाहे इतना खोल सकते हैं और जितना चाहे बंद कर सकते हैं। तो इससे होगा ये कि इधर से आने वाली जो एयर होगी, स्टीम, वो जितनी हमें चाहेंगे इसमें यूज़ कर सकते हैं, वरना वो फौरी तौर पर। ये बॉटल लिया, इसके अंदर हमने ये आपका ले लिया और इस बॉटल के अंदर हमने यहाँ इसको जोड़ दिया और इसके ढक्कन के अंदर हमने एक बॉल बॉडी लगा दी है, ठीक है। ये इसके ढक्कन में बॉल बॉडी लगी। अब इसको हम इसमें टाइट कर देंगे। ये हो गया एक कंप्रेस्ड एयर का चैम्बर बन गया, ठीक है। ओके गाइस, तो ये हो गया हमारा तैयार। इसमें किसी तरीके का कोई झोल झाल नहीं है। अब इसको रख देते हैं पीछे, वायर सामने बिल्कुल। इंजन को हमें चला के देखना है कि किस तरह ये वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो शुरू करते हैं। यहाँ से हमें एयर छोड़ दी इसमें।